मॉर्निंग, हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे। आज मैं आप लोगों को एक नया नुस्खा लेके आई हूँ। ये बहुत ही इजी भी है। ये हम अपने घर में खुद भी इस्तेमाल करते हैं, बच्चे हो या बूढ़े। अगर ये नुस्खा इस्तेमाल करेंगे तो उनके सीने की जकड़न, बलगम वगैरह सब खत्म हो जाएगा। ये बहुत ही आज़मूदा नुस्खा है, आप अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये बहुत ही मुफीद है हमारी सेहत के लिए। इससे हमारे सीने की जकड़न बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी और हमें सर्दियों में परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हम छोटी छोटी बातों के लिए डॉक्टर्स के पास जाते हैं, अगर हम देसी नुस्खे ही करें तो हम अब घर में बिल्कुल ठीक हो सकते हैं। मैंने एक ऐसा नुस्खा दिखाना है आपको जो मैं घर में खुद भी यूज़ करती हूँ और मैं अपने बच्चों को भी देती हूँ। मुझे बहुत फ़ायदा हुआ है। ये एक ऐसा नुस्खा है जो बिल्कुल भी नुकसानदेह नहीं है। आप अपने ये नुस्खा ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैंने 1 टेबल स्पून शहद लिया है और उसके अंदर हाफ़ टेबल स्पून कॉफ़ी ऐड की है। कॉफ़ी हमारे सीने की जकड़न को ख़त्म करने में मदद करती है। कॉफ़ी और शहद दोनों ही गर्म होती है। ये हमारे सीने का बलगम, जकड़न वगैरह सब ख़त्म कर देती है। ये बहुत ही आज़मूदा नुस्खा है। ये व्यूअर्स, मैंने इसको कम से कम 5 मिनट तक बीट किया है। आपने भी 1 चम्मच शहद लेना है और हाफ़ टेबल स्पून कॉफ़ी लेनी है और इसको अच्छी तरह बीट कर देना है। ये इस शक्ल में आ जाएगा। अब आपने इसको ऐसा करना है, अगर आपका छोटा बच्चा है तो उँगली की मदद से चटा देना है उसको, अगर बड़ा है तो हाफ़ टेबल स्पून ले लेना है। ये बहुत ही ईज़ी रेमेडी है और घर में बिल्कुल आसानी से भी कर सकते हैं। ये एक ऐसा नुस्खा है जो देसी है। अगर आप डॉक्टर के पास नहीं जाना चाहते हैं तो आप घर में भी देसी नुस्खे कर सकते हैं। अगर आप और देसी नुस्खे चाहते हैं तो मुझे ज़रूर कमेंट्स कीजिए, मैं ज़रूर बताऊँगी आपको, क्योंकि हम ज़्यादातर घरों में डॉक्टर्स की दवाओं की वजह से बहुत परेशान हैं। इतना खर्चा भी होता है। देसी नुस्खे बहुत ही कम खर्च में बन जाता है और बहुत ही मुफीद होता है सेहत के लिए। वो हमारी जिगर को नुकसान नहीं देता है। अगर हम दवाई ज़्यादा यूज़ करते हैं तो हमारे जिगर को नुकसान देते हैं। आजकल हर घर में हर बीमारी है। ये वजह यही है कि हम बहुत ज़्यादा डॉक्टर्स के पास जाते हैं और उनको दवाई बहुत यूज़ करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। शुक्रिया व्यूअर्स, अल्लाह हाफ़िज़।